आज होने वाला है दो ट्रैक्टरों के बीच टोचन। एक तरफ है ट्रैक्टरों का बादशाह स्वराज 855 और दूसरी तरफ है खेतों का बादशाह HMT 58911। आप स्वराज की साइड हो तो वीडियो को लाइक कर दो और अगर HMT की साइड हो तो वीडियो को सब्सक्राइब कर दो। हमारा टोचन अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ था कि HMT ने स्वराज को घसीटकर अपना पावर सभी लोगों को दिखा दिया, पर तभी स्वराज को आ जाता है गुस्सा और स्वराज ने यह बोलकर खेल खत्म कर दिया। बाप तो बाप रहेगा।